एक शहर में एक छोटा सा बंदर रहता था और काम पर जाता था। वो रोज ऑफिसों में चाय पहुंचाने, सामान उठाने जैसे छोटे काम करके पैसे कमाता था, ताकि अपनी छोटी सी बंदर फैमिली का पेट भर सके। एक दिन उसे महीने की तनख्वाह मिली। खुशी खुशी वो घर जा रहा था, तभी रास्ते में एक चोर ने उसके सारे पैसे लूट लिए। पैसे जाते ही बंदर फूट फूट कर रोने लगा। उसकी आंखों के आंसू देखकर चोर का दिल पिघल गया। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने सारे पैसे वापस कर दिए। बंदर मुस्कुरा उठा। मॉरल: दया और इंसानियत दिल बदल सकती है।